हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने नाम का रिंगटोन या डीजे सॉन्ग कुछ भी कैसे बनाएंगे, या आप अपने मन का जो भी आपको सॉन्ग पसंद हो वो भी आप बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने किसी भी ब्राउज़र पर जाना होगा। जैसे चलिए मैं ये यूसी ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। और यूसी ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे गूगल में जाना होगा। यहाँ गूगल में जाना होगा। अगर आप गूगल के अंदर जाते हैं तो वहाँ पे आपको बहुत मतलब जहाँ पे गूगल ही एक ऐसा चीज़ है जहाँ पे सारे चीज़ आते हैं। गूगल ओपन होने में ज़्यादा टाइम लग रहा है। पता नहीं लोग क्या क्या डाल देते हैं। चलिए अब हम ये देखिए हमारा गूगल ओपन हो गया है और हमें यहाँ पे टाइप करना है साउंड ऑफ टेक्स्ट, SOUND, साउंड ऑफ टेक्स्ट, TEXT। अब आपको इसे सर्च कर देना है। अब देखिए आपके सामने बहुत सारे इस तरह के ऑप्शन आ गए होंगे, तो आपको यहाँ पहले वाले इस पे ही आपको क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे आपको यहाँ पे आप जो भी आप लिखना चाहें उसे लिख देते हैं। चलिए जैसे मैं लिख देता हूँ ये यू टीच, YOUTEACH, यू टीच। youtube.com। अब आप इसे चाहे इंग्लिश में कर लीजिए। अगर आपको यहाँ पे अपनी कोई भाषा बदलना है तो आप यहाँ पे क्लिक करिए। चलिए आप यहाँ पे कोई भी अपना पसंदीदा भाषा कर सकते हैं। इंग्लिश है, आप हिंदी में भी कर सकते हैं, लेकिन हम इंग्लिश में ही करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करना होता है। तो आपके सामने ये देखिए ये आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे प्ले करेंगे तो कुछ नहीं होगा। यहाँ पे आपको सेव पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको प्ले ऑन डाउनलोड करना है, डाउनलोड कर लीजिए, वरना प्ले ऑनलाइन कर लीजिए। चलो मैं आपको प्ले ऑनलाइन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए। तो चलिए मैं जिससे भी इसे चालू करना है उसको कर लेते हैं। तो ये मतलब utech.com, ये देखिए मैं आपको फिर सुना देता हूँ। utech.com, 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 अगर यही भाषा आपको एक मिनट यही मैं आपको जरा स्पष्ट सुना देता हूँ हिंदी में करके। देखिए हमने इसे हिंदी पे क्लिक कर लिया और यहाँ पे संबित हमने वही फिर से करा। और यहाँ पे देखिए सेव पे फिर हमने क्लिक करा, तो यहाँ प्ले ऑनलाइन पे किया। उसके बाद यहाँ ये देखिए वही आ गया। इस पर हमेशा क्लिक कर देते हैं। अब जिसमें से खोलना चाहे उसमें से खोल सकते हैं। चलिए अब देखिए फिर से utech.com, देखिए utech.com, utech.com, आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना मतलब कुछ भी कर सकते हैं। ये देखिए और यहाँ पे जैसे अपना नाम का बना लेते हैं डीजे सुधीर।
ये देखिए हम कुछ भी लिख देते हैं, SG हमने लिख दिया। सॉरी। फिर उसे हमें प्ले ऑनलाइन पे क्लिक करना है और वहाँ पे देखिए SG तुरंत बोल देगा। SG. बस हो गया। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक तो बनता है, तो सब्सक्राइब तो आपको कर ही लेना चाहिए, और शेयर तो दोस्तों को भी कर दीजिए ताकि दोस्तों को भी पता चले। धन्यवाद।